हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हो आप सब फ्रेंड्स? हमारे यहाँ हिसार में तो बहुत ठंड पड़ रही है। आपके शहर में ठंड कैसी है? प्लीज़ डू लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन बिलो। तो फ्रेंड्स, सर्दी के मौसम में बच्चों की हेल्थ को बनाए रखना एक बहुत मुश्किल काम हो जाता है। तो इससे पहले मैंने इस टॉपिक पर 3 वीडियोज़ अपलोड किए हैं। पहले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि सर्दी के मौसम में ऐसी कौन सी एक्स्ट्रा चीज़ें हैं जिन्हें हम बच्चों के खाने में शामिल कर सकते हैं और उनके हेल्थ और इम्यूनिटी को बनाए रख सकते हैं। दूसरे वीडियोज में मैंने आपके साथ कुछ होम रेमेडीज शेयर की थी जो कि आप घर पर ही बनाकर बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम से बचाए रख सकते हो। तीसरे वीडियो में मैंने आपके साथ कुछ ऐसी खाने पीने की चीज़ें शेयर की थी जिन्हें आप अपने खाने में शामिल करके बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम या बुखार के दौरान आप उन्हें दे सकते हो। आज के वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगी जो आपको अवॉइड करनी है अगर बच्चा बीमार है तो। फ्रेंड्स, जब बच्चा बीमार होता है तो उसकी बॉडी में वाइट और रेड ब्लड सेल्स का बहुत लॉस होता है। तो आपको कुछ ऐसी चीज़ें उसे देनी चाहिए जिनमें एंटीऑक्सीडेंट्स हों और वाइटामिन हों। और आप बहुत सारी ऐसी भी चीज़ें हैं जिनको आपको अवॉइड करना है बच्चे की बीमारी के दौरान। तो आइए एक एक करके देखते हैं ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें आपको बच्चे को नहीं देना है जब वो बीमार है। तो बहुत ज़्यादा देर ना करते हुए आइए वीडियो को शुरू करते हैं। पहली चीज़ जो आपको अवॉइड करनी है बच्चे की बीमारी के दौरान वो है गाय का दूध। जी हाँ, गाय का दूध, इसमें कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि कफ और कंजेशन को बढ़ाती हैं। तो जब तक बच्चा बीमार है कोशिश कीजिए उसे या तो दूध बहुत कम क्वांटिटी में दीजिए या तो फिर हो सके तो कुछ दिनों के लिए स्टॉप कर दीजिए और जैसे ही बच्चा ठीक होगा आप दोबारा से गाय का दूध देना शुरू कर सकते हैं। अब मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ ऐसे फ्रूट्स जो आपको बच्चे की बीमारी के दौरान उसे नहीं देने हैं, जैसे कि ग्रेप्स, लीची, वाटरमेलन, कच्चा नारियल, ऑरेंज और क्यूकम्बर। ये कुछ ऐसे फ्रूट्स हैं जिनको आपको बच्चे को बीमारी के दौरान नहीं देना है क्योंकि इनकी प्रॉपर्टीज जो है वो कूल होती हैं और बच्चे को ठीक होने में मुश्किल आ सकती है। मीठी चीजें जैसे कि टॉफीज, चॉकलेट्स और मिठाइयाँ, ये सब चीजें भी बच्चे को अवॉइड करनी है इस टाइम पे क्योंकि मीठे से भी कफ बढ़ता है और बच्चे को रिकवरी में टाइम लग सकता है। तो जितना हो सके मीठी चीजों को भी अवॉइड कीजिए। अगली चीज जो हमें अवॉइड करनी है वो है ड्राई फ्रूट्स और नट्स। अब आप कहेंगे कि ड्राई फ्रूट्स और नट्स से तो शरीर को ताकत मिलती है। जी हाँ, बिल्कुल, लेकिन ऐसे टाइम पे ड्राई फ्रूट्स और नट्स देना ठीक नहीं है क्योंकि बच्चे को थ्रोट इन्फेक्शन हो सकता है और हो सकता है इन्हें कुछ खाते हुए या निगलते हुए चबाते हुए बच्चे को खांसी आ जाए और ड्राई फ्रूट्स या नट्स जो भी बच्चे के मुंह में है वो उसके गले में फंस सकता है। तो कुछ टाइम के लिए प्लीज इन चीजों को आपको अवॉइड कीजिए और बच्चे को मत दीजिए। उसके बाद आता है स्पाइसी और ऑयली फूड। आपको स्पाइसी और ऑयली फूड भी बच्चे को नहीं देना है क्योंकि ऑयली फूड देना खांसी को बढ़ाने जैसा होता है और बच्चे तो हर चीज के ऊपर पानी पीते ही पीते हैं, तो खांसी कम होने की जगह बढ़ सकती है, इन्फेक्शंस बढ़ सकते हैं, इसलिए जितना हो सके अवॉइड कीजिए। एक और चीज जो अवॉइड करनी है वो है कर्ड। दही में भी कूलिंग प्रॉपर्टीज होती हैं, तो जब तक बच्चा बीमार है उसे दही ना दीजिए। एक और फ्रूट जो अवॉइड करना जरूरी है वो है बनाना। जी हाँ, बनाना और योगर्ट, ये दोनों चीजें भी ऐसे टाइम पे आपको बच्चे को नहीं देनी है जब तक बच्चा खांसी जुकाम या बुखार से अफेक्ट है। तो जब बच्चा ठीक हो जाएगा आप ये सब कुछ दोबारा से शुरू कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी ऐसी कुछ चीजें जो आपको बीमारी के दौरान बच्चे को इनसे दूर रखना है। तो कैसा लगा आपको आज का वीडियो? प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, हेल्पफुल लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ऐसे कुछ पेरेंट्स के साथ हो सकता है किसी को इससे हेल्प मिल जाए। मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर ऑफ योरसेल्फ एंड स्मार्ट किडीज। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय।